أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإن رددت يدي فمن ذا يرحم. خواتین و حضرات، اب اس جلسے کا دوسرا دلچسپ پہلو جو ہے اور دوسرا جو سیشن ہے وہ سوالات و جوابات کا سیشن ہے. سامعین میں پانچ مائک لگائے گئے ہیں، تین مردوں کے لیے اور دو خواتین کے لیے. اگر سوال پوچھنے والوں میں کوئی غیر مسلم یعنی نان مسلم ہو تو انہیں پہلی ترجیح دی جائے گی، انہیں سب سے پہلے سوال کرنے کی اجازت ہوگی. تو میں تمام ہندو بھائی، کرسچن بھائی جو ادھر یہاں موجود ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں، ان کو پہلے پریفرنس دیا جائے گا اور ان کے لیے قطار کی بھی پابندی نہیں ہے. یہ ہدایت تمام پانچ مائک کے لیے ہے. اب میں سوالات کا سلسلہ شروع کر رہا ہوں. مائک نمبر ون پر جو صاحب کھڑے ہیں وہ اپنا سوال پوچھیں. مائی نیم از کمل کشور پال اینڈ آئی ایم اے اسٹوڈنٹ فرام اسکالر ویک ان دس کیمپس اینڈ مائی کوشچن فار یو از اکارڈنگ ٹو اسلام اٹ از سیڈ دیٹ گاڈ ہیز کریٹڈ ہیومن بینگس who would worship him, but what is the reason behind creating human beings even though he had so many worshipers in the form of angels? Hamare Hindu bhai ne bahut acha sawal pucha hai. Usne kaha ke khuda ne insaan ko banaya hai taaki wo khuda ki ibadat kar sake. Aisa hi kaha gaya hai Quran mein bhi, surah Dhariyat mein, surah number 51 ayat number 56 mein, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ تعالیٰ فرماتے کہ ہم نے جن اور انسانوں کو بنایا ہے صرف اللہ کی عبادت کے لیے. تو سوال ہے ہندو بھائی کا بہت اچھا سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ کو عبادت کی ضرورت کیا ہے؟ اتنی چیز ہے، فرشتے ہیں، تو انسان اللہ کی عبادت کیوں کرے؟ کیا اللہ کو ضرورت ہے؟ بہت اچھا سوال ہے، بہت اہم سوال ہے. مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، اللہ مہان ہے. ہم اللہ مہان بولنے سے اللہ مہان نہیں ہو جاتا ہے. ہم بولے یا نہ بولے اللہ مہان ہے، اللہ وہ اکبر ہے. ہم چاہے بولے یا نہ بولے اللہ کو فرق نہیں پڑتا. اگر ہم نہیں کہیں گے اللہ اکبر تو کیا اللہ نیچے ہو جائیں گا، اللہ کم ہو جائیں گا؟ نہیں. کیوں ہم کہتے ہیں کہ اللہ مہان ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ فاطر سورہ نمبر 35 آیت نمبر 15 میں لکھا ہے کہ اللہ doesn't require the creation but we require him. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہماری ضرورت نہیں ہے لیکن ہم کو اللہ کی ضرورت ہے. ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں ہمارے فائدے کے لیے. مثال کے طور پہ جب بھی ہم کسی کی تعریف کرتے ہیں ہم اس کی بات مانتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ کی والدہ کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ ایک ہارٹ اسپیشلسٹ جو دنیا میں سب سے بہتر ہے وہ آپ کے پاس آتا ہے یا موجود ہے، اور ایک کوائک ہے، ایک اجنبی انسان، اگر وہ اجنبی انسان آپ سے کچھ کہیں گا کہ آپ کے والدہ کو بچانے کے لیے یہ چیز کرو، اور ایک مشہور ہارٹ اسپیشلسٹ جو آپ بھی جانتے ہیں اگر وہ کہیں گا کہ آپ کے والدہ کو بچانے کے لیے یہ کرو، آپ کس کی بات مانیں گے؟ آپ مانیں گے ہارٹ اسپیشلسٹ کی بات. کس کی بات؟ ہارٹ اسپیشلسٹ. کیوں؟ وہ ہارٹ اسپیشلسٹ مشہور ہارٹ اسپیشلسٹ ہے. اسی طریقے سے ہم جب اللہ کی عبادت کرتے ہیں، ہم مسلمان، ہم اللہ کی تعریف کرتے الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، سب تعریف کرتے ہیں اللہ کی. جب ہم تعریف کرتے ہیں کہ وہ حاکم ہیں، وہ رحمت والا ہے، وہ سب سے بڑا ہے، سب سے زیادہ جاننے والا ہے، تو اللہ کو تو فرق نہیں پڑتا ہے. لیکن ہم جب ان کی تعریف کرتے اس اللہ کی، تو اللہ جو اپنی کتاب قرآن مجید میں ہدایت دے رہا ہے ہم اس کے اوپر عمل کرتے ہیں. ہم جب اس کی تعریف کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ اس کی ہدایت کے اوپر بھی عمل کریں گے. تو ہم تعریف کر رہے ہیں ہماری بھلائی کے لیے، ہم اس کی عبادت کر رہے ہیں ہماری بھلائی کے لیے. اللہ کو فرق نہیں پڑتا، اللہ کو ہماری ضرورت نہیں ہے، ہمیں اللہ کی ضرورت ہے. تو ہم جب تعریف کرتے ہیں ہمیں پتہ چلتا ہے قرآن میں اللہ کہتے ہیں شراب مت پیو، تو ہم شراب پینا چھوڑ دیتے. فائدہ کس کا ہوتا؟ اللہ کا.
फायदा होता है हमारा, हम बीमारी से बचते, सिरोसिस ऑफ लिवर से बचते, कैंसर ऑफ ऑफिसोफेगस से बचते, कैंसर ऑफ लिवर से बचते। मैं सैकड़ों बीमारी के नाम ले सकता हूँ डॉक्टर होने के लायक, अगर आप शराब नहीं पीते। अल्लाह ताला कहता है कि जुआ मत खेलो, फायदा किसका है? हमारा, अल्लाह का थोड़ी। तो हम अल्लाह की इबादत करते हैं हमारे फायदे के लिए, ताकि हम आखिरत में सफलता पाए। अल्लाह ताला कहते हैं सूरह मुल्क में सूरह नंबर 67 आयत नंबर 2 में, अल्लज़ी खलकल मौत वल हयाता, अल्लाह ने मौत और जिंदगी बनाई ताकि वो ये जान ले कि हम में से कौन अच्छा है और हम इस इम्तिहान में सफलता पा सके। तो हम अल्लाह की इबादत करते हैं हमारे फायदे के लिए, अल्लाह को कोई फर्क नहीं होता। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। माइक नंबर 2 से हमारे भाई सवाल करें। मेरी गुजारिश है इस तरफ, अगर कोई नॉन मुस्लिम भाई हमारे हैं तो पहले उनको सवाल करने का मौका दें। मेरा नाम सतीश सिंह है। मैं पहले तो डॉक्टर जाकिर साहब को धन्यवाद देना चाहूँगा कि जिन्होंने आज बहुत अच्छी तकरीर की। मेरा सवाल यह है, माना जाता है कि वेद ये सबसे पुराने हैं, और अक्सर ये कहा जाता है कुरान की जो किताब है ये पहली और आखिरी किताब है, इन दोनों में फर्क क्या है? भाई साहब ने सवाल पूछा है कि वेद बहुत पुरानी किताब है, वेद पहली आए, कुरान बाद में आया, तो वेद और कुरान में फर्क क्या है? और अब ये भी पूछ सकते हैं कि क्या हम कह सकते हैं कि वेद खुदा का कलाम है? वेद, जैसे कि मैंने कहा मेरे तकरीर में, कि लोग को ये नहीं पता कि वेद कब आया वजूद में, लेकिन अक्सर हिंदू स्कॉलर्स कहते हैं कि ये तकरीबन 4000 साल पुरानी किताब है। कुरान मजीद 1400 साल पुरानी है, तो जाहिर है कि वेद पहले आया है। कुरान मजीद में लिखा है सूरह रौद में सूरह नंबर 13 आयत नंबर 38 में, लिकुल्ली अजलिन किताब, हर दौर में अल्लाह ने एक किताब नाजिल की। नाम से सिर्फ 4 किताबों का जिक्र है, तोरा, जबूर, इंजील और कुरान। तोरा वो वही है, वो किताब है जो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम पे नाजिल की। जबूर वो किताब है, वो वही है जो दाऊद अलैहि सलाम पे नाजिल की। इंजील वो किताब, वो वही है जो अल्लाह सुबहाना व ताला ने ईसा अलैहि सलाम पे नाजिल की। और कुरान मजीद अल्लाह सुबहाना व ताला की आखिरी किताब, आखिरी वही है जो आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल की। लेकिन नाम से सिर्फ 4 किताबों का जिक्र है कुरान में, लेकिन कुरान में लिखा है कि अल्लाह ताला ने कई किताबें भेजी, सूफ इब्राहिम और कई किताबें। तो आपका सवाल है वेद और कुरान में फर्क क्या है? जितने भी किताबें कुरान मजीद के पहले आए वो सिर्फ अपने लोगों के लिए आए थे, और वो सारा पैगाम जो किताब में लिखा है उस किताब में वो महदूद था सिर्फ एक वक्त के लिए। मिसाल के तौर पे इंजील नाजिल किया अल्लाह ने ईसा अलैहि सलाम पर, सिर्फ था बनी इसराइल के लिए, सारे इंसानियत के लिए नहीं था। लेकिन क्योंकि कुरान मजीद आखिरी किताब है अल्लाह की, वो सिर्फ मुसलमानों या अरबों के लिए नहीं, सारे इंसानियत के लिए है। पहला नुक्ता ये जानना चाहिए कि वेद का जिक्र कुरान में नहीं है लफ्ज़ से। ये कहा गया है कि हर दौर में किताब आई, तो जाहिर है कि हिंदुस्तान में भी शायद कोई किताब आई। कौन सी किताब है हमें नहीं पता, वेद का जिक्र ना कुरान में है ना सही हदीस में। लेकिन इसीलिए मैं ये नहीं कह सकता हूं कि वेद खुदा का कलाम है, 100% नहीं कह सकता हूं, क्योंकि नाम से वेद का जिक्र कुरान में मौजूद नहीं। मैं ये कह सकता हूं कि हो सकता है मे बी वेद खुदा का कलाम है, हो सकता है, नहीं भी हो सकता, मुझे नहीं पता। लेकिन अगर वेद अल्लाह का कलाम था, अगर मान लो बहस के तौर पे, इफ वी अग्री फॉर सेक ऑफ आर्गुमेंट, क्या वेद खुदा का कलाम है, तो सिर्फ वो उस वक्त के लिए था और उन लोगों के लिए था, आज के लिए नहीं। आज हमें मानना चाहिए आखिरी कलाम, आखिरी किताब कुरान मजीद में। वेद अगर मान लो खुदा का कलाम था भी, तो सिर्फ उस वक्त के लिए था और उन लोगों के लिए था। और जितने भी किताबें कुरान मजीद के पहले आए उसमें मिलावट हो चुकी है, चाहे वो बाइबल हो चाहे वो वेद हो। हिंदू धर्म के स्कॉलर्स कहते हैं वेद में बहुत मिलावट है, वेद में कई चीजें हैं जो मैं मान नहीं सकता सही है,
कितने अनसाइंटिफिक चीजें हैं, कॉन्ट्रडिक्शंस है। तो मैं डॉक्टर होने के लिहाज से ये नहीं मान सकता हूँ, ये गलतियाँ खुदा के नाम पे नहीं लिख सकता हूँ। मैंने मेरे तकरीर में सिर्फ वेद की अच्छी बातें बयान की, जो बातें कुरान से मिलती है। कुरान के और एक नाम है फुरकान, फुरकान मतलब हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने की किताब। तो जो चीज़ कुरान से मिलती है हमें कोई एतराज़ नहीं मानने के लिए, क्या ये पोर्शन, ये भाग वेद का खुदा की तरफ से है। लेकिन पूरी किताब, जितने भी किताबें कुरान के पहले आए, दौर के वजह से, साल गुजरने के वजह से उनमें मिलावट आ चुकी है। लेकिन कुरान में अल्लाह ताला फरमाते सूरह हिजर में, सूरह नंबर 15 आयत नंबर 9 में, हमने कुरान नाजिल किया और हम कुरान की हिफाजत करेंगे। इसीलिए वेद अगर खुदा की किताब थी उस वक्त के लिए थी, उन लोग के लिए थी। आज हमें मानना चाहिए आखिरी किताब कुरान मजीद, चाहे आप सऊदी में जी रहे हैं या अमेरिका में या हिंदुस्तान में या पाकिस्तान में, आपको मानना चाहिए आखिरी किताब अल्लाह की, खुदा की कुरान। इसी तरीके से एक शख्स ने मुझसे पूछा था, क्या हम मान सकते हैं कि श्री राम और श्री कृष्ण खुदा के भेजे हुए पैगंबर है? कुरान में आता है सूरह फातिर सूरह नंबर 35 आयत नंबर 24 में कि अल्लाह ने हर कौम के पास एक पैगंबर भेजा है। नाम से सिर्फ 25 पैगंबरों का जिक्र है कुरान में, सिर्फ 25। लेकिन हमारे आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अल्लाह ने इस ज़मीन पे 1,24,000 पैगंबरों को भेजे हैं, नाम से सिर्फ 25 का जिक्र है। तो अगर कोई शख्स मुझसे पूछता है क्या श्री कृष्ण या श्री राम क्या पैगंबर हो सकते हैं खुदा के, तो मैं ये कह सकता हूँ क्योंकि उनका नाम कुरान में मौजूद नहीं है, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं राम अलैहिस्सलाम, राम अलैहिस्सलाम मैं नहीं कह सकता, वो पैगंबर हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते। लेकिन अगर वो पैगंबर थे तो सिर्फ उस वक्त के लिए थे और उन लोगों के लिए थे। जितने भी पैगंबर, आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले आए, सिर्फ उन लोगों के लिए थे। आज हमें मानना चाहिए आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, सारी दुनिया को, सारी इंसानियत को। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। अल्लाह ताला जमाने की कसम खाकर कहता है कि सारे इंसान खसारे में हैं, सिवाय उनके जो ईमान लाए और नेक अमल किए। दुनिया व आखिरत में खसारे से बचने के लिए देखिए हमारा प्रोग्राम फजाइले आमाल। शेख सनाउल्लाह मदनी पेश करेंगे फजाइले आमाल, हर शनिचर शाम 6 बजे इंडिया में और दोपहर 3:30 बजे सऊदी अरेबिया में पीस टीवी उर्दू पर। पीस टीवी पेश करता है काफिला, अमन के तलबगारों का इज्तिमा, इंसानियत के तरफदारों का। हकीकी जिंदगी वो है जो अकीदे पर कुर्बान हो जाए, अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की इताअत करो। जिम्मेदारी ईमान की हिफाजत की, तैयारी इंसानों को करीब लाने की। गलबे इस्लाम के लिए जरूरी है कि आदमी हिजरत करे। इस्लाम अपने मानने वालों को तजर्बे और मुशाहदे की राह गुजारता है। पैगाम सिर्फ एक अल्लाह की इबादत का। अल्लाह की इबादत करो, तुम्हारा अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अनजाने बच से बचने का यही एक वाहिद तरीका है। हम अल्लाह के लिए हैं और अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। हुक्म अल्लाह का चलेगा, हाकिम अल्लाह है। ये मानने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहेगा। मकसद आम हो भाईचारे का चलन। हम तो आए हैं अल्लाह के बंदों को अल्लाह से जोड़ने के लिए। हम अपने मकसद के लिए जद्दोजहद करते रहेंगे। दीन इस्लाम को दुनिया में हम गालिब कर देंगे। हर मुसलमान का फर्ज है वो इस्लाम के अमन का पैगाम दूसरों तक पहुंचाए। तहरीक अमन, अगला प्रोग्राम पीस टीवी उर्दू पर। I am Kalpana and I am an engineer by profession. Zakir Naik, in your speech you have mentioned that Hindu is a geographical definition. Then is it okay to call Muslim as a Hindu? Rather, I would like to ask whether
a Muslim would like to be called as a Hindu? भाई ने अच्छा सवाल पूछा है कि हिंदू एक ज्योग्राफिकल डेफिनेशन है, तो क्या मैं पसंद करूँगा अपने आप को हिंदू बोलना? क्या मुसलमान अपने आप को हिंदू बोल सकते? जैसे मैंने कहा, हिंदू के दो डेफिनेशन है, ज्योग्राफिकल वाइज बेशक मैं हिंदू हूँ क्योंकि मैं भारत देश में रहता हूँ। ज्योग्राफिकल हिंदू के मानी वो शख्स जो नदी सिंधु या नदी इंदस के पास रहता है, और मैं इस देश में रहता हूँ और मैं गर्व से कह सकता हूँ कि मैं इंडियन हूँ। आई एम प्राउड टू बी एन इंडियन। अगर मैं इसका तर्जुमा करता हूँ तो ज्योग्राफिकली मैं हिंदू हूँ, लेकिन रिलीजियसली अगर आप मुझसे पूछते हैं क्या मैं हिंदू हूँ, क्या मैं हिंदू धर्म की किताबों में मानता हूँ, सारी चीज़ों पर अमल करता हूँ, तो मैं धार्मिक तौर से हिंदू नहीं हूँ, क्योंकि मैं मुताला कर चुका हूँ। इसमें कई चीज़ें सही भी, कई गलत भी है, कई टकराव है, तो इसको मैं कबूल नहीं कर सकता। तो ज्योग्राफिकली मैं हिंदू हूँ, धार्मिक तौर से मैं हिंदू नहीं हूँ। ज्योग्राफिकली मैं हिंदू हूँ और साथ साथ मजहबी मैं मुस्लिम हूँ, क्योंकि मैं सारी ख्वाहिशात, सारी रजा मेरी अल्लाह के हवाले कर चुका हूँ, उसे कहते हैं मुस्लिम। सो आई एम अ मुस्लिम रिलीजियसली, ज्योग्राफिकली आई एम एन इंडियन, विच यू कैन से ज्योग्राफिकली आई एम एन हिंदू बट नॉट रिलीजियसली। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। हेलो, आई एम रुबीना अत्तर एंड माई क्वेश्चन टू यू इज, दो देर आर मेनी सिमिलैरिटीज इन इस्लाम एंड हिंदुइज्म, when a Muslim girl marries a Hindu boy, it is not accepted by our society. Though she might succeed in bringing him to Islamic way of living, yet when a Muslim boy marries a Hindu girl, converts her to Islam, but later on she never accepts Islamic etiquettes, so what should be done? Please, can you suggest steps or measures which should be there in such marriages? बहन ने सवाल पूछा है कि जब एक मुस्लिम मर्द हिंदू औरत से शादी करता है और उसे कन्वर्ट करता है, भले वो इस्लाम मज़हब को फॉलो ना कर सके तो भी कोई तकलीफ़ नहीं, लेकिन जब एक मुसलमान ख़वातीन एक हिंदू मर्द से शादी करती है तो एक्सेप्टेड नहीं है। ये गलत फहमियाँ हैं। सही में हमें देखना चाहिए कि कुरान में क्या लिखा है। कुरान में लिखा है सूरह बकरा में सूरा नंबर 2 आयत नंबर 221 में कि ए मोमिनो, ए मुसलमानों, कोई भी मुशरिक औरत से शादी मत करो जब तक वो ईमान न लाए। एक मुसलमान औरत, ईमान वाली औरत, चाहे वो कितनी भी बदसूरत हो, चाहे वो झाड़ू वाली हो, वो एक मुशरिक से बेहतर है। अगर आपको कोई मुशरिक या मोमिना से शादी करना है तो कुरान में लिखा है कि मोमिना से कीजिए, मुस्लिम औरत से कीजिए। अगर मुशरिक है तो जब तक वो ईमान न लाए उससे शादी करना हराम है, क्योंकि एक मोमिन औरत, भले वो झाड़ू वाली है, कितनी भी बदसूरत हो, लेकिन अगर एक मुशरिका है, चाहे वो सबसे खूबसूरत औरत हो दुनिया में, सबसे मालदार हो, एक मोमिन जिसके पास ईमान है वो उस मुशरिका से बेहतर है। उसके आगे लिखा है कि मोमिन औरत, एक मुस्लिमा, मुस्लिम औरत, कोई मुशरिक मर्द से शादी नहीं करना चाहिए तब तक जब तक वो ईमान ना लेके आए। एक मोमिन मर्द, भले वो झाड़ू वाला हो, बदसूरत हो, लेकिन एक मुशरिक मर्द से बेहतर है। इस्लाम में ना कोई मुस्लिम औरत या मर्द कोई भी मुशरिक से, कोई भी गैर मुस्लिम से शादी नहीं कर सकते जब तक वो ईमान न लेके आए। तो दोनों केस में इररिस्पेक्टिव वेदर द मुस्लिम इज अ गर्ल और अ बॉय, व्हेन दे मैरी द ऑपोजिट पार्टनर शुड बिकम अ मुस्लिम। इसकी वजह ये है, मिसाल के तौर पे जब गाड़ी चलती है, अगर गाड़ी का एक पहिया साइकिल का है और एक पहिया ट्रक का है तो गाड़ी चल ही नहीं सकती। इसीलिए हम मुसलमान मानते हैं कि हमारे आखिरत के लिए हमें अल्लाह पे ईमान लाना चाहिए और शिर्क नहीं करना चाहिए, और जो हिदायत इस कुरान में दी गई है उसके ऊपर अमल करना चाहिए। अगर मेरा लाइफ पार्टनर, अगर मेरी अर्धांगिनी,
अर्धांगिनी बोलते बेटर हाफ को, बेटर हाफ। अगर मेरा बेटर हाफ जहन्नम में जाएगा तो कैसा शोहर हूं मैं? इफ आई लव माई वाइफ आई वुड लाइक माई वाइफ टू गो टू जन्ना। हम जब कहते हिंदी में अर्धांगिनी, बेटर हाफ इन इंग्लिश, पत्नी बीवी, हम ये चाहेंगे कि जिससे हम प्यार करते हैं वो भी जन्नत में जाए। तो इसीलिए हमें पहले ये देखना चाहिए कि जिससे हम शादी करते, चाहे वो लड़की या लड़का हो, मर्द या औरत हो, पहले हमें ये जानना चाहिए कि उसके उसूल इस दुनिया में जीने के, इस आखिरी किताब कुरान मजीद के मुताबिक है, फिर ही हम उससे शादी कर सकते और हम आखिरत में सफलता पा सकते। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। सर, मैं रविंद्र शेड़गे स्टूडेंट हूँ, आपसे पूछना चाहता हूँ कि दोनों रिलीजियस में आपने इतनी सिमिलरिटी बताई, तो कभी ना कभी ये लोग एक छत के नीचे हो सकते हैं, तो बायफर्गेशन उनमें कब से हुआ? भाई साहब ने अच्छा सवाल पूछा कि इतने सिमिलैरिटीज़ है हिंदू धर्म और मज़हब इस्लाम में, तो ये बायफर्गेशन कब हुआ, एक छत में क्यों नहीं रह सकते थे? ये बायफर्गेशन किया अंग्रेज़ ने। मैंने तकरीर के आखिर में कहा था ये अंग्रेज़ इसके ज़िम्मेदार है, उनकी पॉलिसी थी डिवाइड एंड रूल। नहीं तो आम तौर पे मेरे बहुत से हिंदू दोस्त हैं, हिंदू भाई मेरे दोस्त थे, कभी मुझसे नफरत नहीं करते। कई हिंदू मुझे टीवी पे देखते, मैं हिंदुइज्म के बारे में तकरीर करता हूँ, जब मुझे देखते तो मेरी इज्जत करते। कस्टम में जब मैं बाहर देश से आता हूँ, ओ डॉक्टर जाकिर नाइक, जो भी कहेंगे सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे। जैसे कि मैं कोर्ट में जाके किताब के ऊपर हाथ रख रहा हूँ, वो जानते हैं मैं मुसलमान हूँ, मेरी टोपी, मेरी दाढ़ी, कोई भी मुझसे ये नहीं कहेगा कि मैं हिंदू धर्म का मानने वाला हूँ, लेकिन मेरी इज्जत करते। क्यों? क्योंकि मैं हक की बात करता हूँ। ये एक अंग्रेज लोग ने चिंगारी डाली और हमें बंटवाया, लेकिन वो जिम्मेदार है, दूसरे जिम्मेदारी हमारी भी है। अगर कोई हम में झगड़ा पैदा करना चाहता है और हम उसके जाल में आ जाते हैं तो गलती हमारी भी है। अंग्रेज तो चले गए लेकिन अपनी गलत चीज़ें छोड़ गए। इसीलिए मैं कहता हूँ पॉलिटिशियन से, आप दंगे फसाद क्यों करते, क्यों करते? लेकिन मेरी ये दरख्वास्त है कि कम से कम आप अपनी धर्म की किताब को पढ़ो। इख्तिलाफ है, मैं ये कहूँगा कि हिंदू धर्म और मज़हब इस्लाम में इख्तिलाफ नहीं है तो मैं सबसे बड़ा झूठा हूँ। यू नो इंटरफेथ डायलॉग होते, सारे सर्वधर्म एक, वो हिंदू आके कहता है कि हिंदू भी सही, ईसाई भी सही, इस्लाम भी सही। ईसाई प्रीस्ट आके कहता है सारे धर्म एक है, हिंदू भी एक है, क्रिश्चियनिटी भी एक है, इस्लाम भी एक है। कोई मुस्लिम को पकड़ते बकरे को स्टेज पे लेके आते, वो मुस्लिम भी कहता है सारे धर्म एक है, हिंदू भी एक, क्रिश्चियनिटी भी एक और इस्लाम भी एक। मैं कहूँगा वो हिंदू पंडित से, क्या आप इस्लाम कबूल करेंगे? वो कहेगा नहीं। वो क्रिश्चियन से कहेगा क्या आप हिंदू बनेंगे? वो कहेगा नहीं। मैं कहूँगा मुसलमान से क्रिश्चियन बनेंगे? वो कहेगा नहीं। मैं ये कहता हूँ इख्तिलाफ तो है, कम से कम वो चीज़ जो यकसा है सारे धर्मों में उसके ऊपर कम से कम हम अमल करें। मेरी एक दरखास्त है, कम से कम आप इतना मान लो कि दुनिया में कम से कम एक किताब खुदा की है और 100% सही है। हिंदू बोलेगा मुझे एतराज़ नहीं, वो हिंदू कहेगा मुझसे मुझे एतराज़ नहीं, वेदा पूरी सही किताब है। वो क्रिश्चियन कहेगा मुझे एतराज़ नहीं बाइबल को मानने में, बाइबल खुदा की किताब है 100% सही। मुस्लिम आके कहेगा कुरान सही है, किसी को एतराज़ नहीं। मैं किसी को चोट नहीं पहुंचा रहा हूँ। फिर मैं कहता हूँ कि जो ये तीनों किताबों में यकसा है, बाइबल में, वेद में, कुरान में, कम अज़ कम उसके ऊपर तो अमल करो। बाइबल में भी लिखा हुआ है, वेद में भी, कुरान में भी, खुदा एक है, ना खुदा का लड़का है, ना खुदा का वालिद है, ना जना है, ना किसी को जनता है, बुत परस्ती हराम है। बाइबल में भी लिखा है, वेद में भी लिखा है, कुरान में भी लिखा है। पैगंबर आने वाले बाइबल में लिखा है, कुरान में, वेद में। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले वो भी लिखा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अमल करो वो भी लिखा है। तो जो चीज़ इख्तिलाफ की उसको छोड़ दो, कम अज़ कम जो चीज़ यकसा है उसके ऊपर तो अमल करो। तो मैं झूठ मूठ का ये नहीं बोल रहा हूँ कि सारे धर्म एक है, मैं तकाबले मज़ाहिब का तालिबे इल्म हूँ। अगर मैं ऐसा कहूँगा तो सबसे बड़ा झूठ कह रहा हूँ। मैं ये कहता हूँ कि आपके किताब का मुताला करो,
کم از کم جو چیز یکساں ہے اس کے اوپر عمل کرو، جو ڈفرینسز ہے، اختلاف ہے، اس کو بعد میں دیکھیں گے۔ تعالیٰ الا قلم دن سوائم بین بینکم، آؤ ہم اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے۔ سب سے پہلی بات، اللہ نعبد الا اللہ، ہم عبادت کریں صرف اللہ کی اور کسی کی نہیں، صرف خدا کی۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یکسانیت ہے، اس کو ہم جانیں، اس کے اوپر عمل کریں۔ اور اگر آپ وید پڑھیں گے، وید میں لکھا ہوا ہے ایک آنے والا ہے پیغمبر، اس کا نام ہے نرشنسا، وہ کورما ہے، ایک کل کے اوتار آنے والا ہے، وہ آپ کو سیدھے راستے پہ لے کے جائیں گے۔ کل کے اوتار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس پہ نازل ہوئی قرآن۔ تو میں کہہ رہا ہوں کہ وید کی کم از کم تحقیق کرو، ہندو دھرم کی کتاب کی تحقیق کرو، اور پھر ہم مل جل کے ایک چھت میں رہ سکتے اور ہمارے دیش کو آگے بڑھا سکتے۔ Hope that answers the question.